safety measures and precautions at your home. I also hope that you are going through the videos and the assignments which I have been sending to you. If you are not going through the video, then please go through it because it will be helpful to you. Today we will learn about the topic maps and globe. We have already learned this topic, but today we will do revision for that. Okay? So what is map and what is globe? We will understand about this. We will do revision for that. First one is map. What is map? Map is the representation of the whole or the part of the earth. Map एक रिप्रेजेंटेशन है, एक पेपर में जिसका रिप्रेजेंटेशन होता है ऑफ द होल. होल मीन्स अर्थ का पूरा हिस्सा आपको दिखाई देगा और पार्ट मीन्स कुछ हिस्सा दिखाई देगा. इट इज अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ द होल और द पार्ट ऑफ द अर्थ. एंड व्हाट इज ग्लोब? इट इज द मॉडल ऑफ द अर्थ. ये अर्थ का राउंड मॉडल है. इट इज सिमिलर टू द मॉडल ऑफ द अर्थ. सेकेंड वन इज इट इज टू डायमेंशनल एंड ग्लोब इज थ्री डायमेंशनल मॉडल. मैप इज टू डायमेंशनल. इट मीन्स इट हैज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ बोथ लेंथ एंड द ब्रेथ. एंड इन ग्लोब इट इज थ्री डायमेंशनल. दैट मीन्स यू कैन सी द टॉप फ्रंट एंड द बॉटम व्यू एट द सेम टाइम. थर्ड वन इज होल और द पार्ट ऑफ द अर्थ कैन बी रिप्रेजेंटेड. इसमें आपको अर्थ का होल, आइदर होल और पार्ट, या तो आपको अर्थ का पूरा हिस्सा दिखाई देगा या तो आपको सिर्फ हाफ हिस्सा दिखाई देगा इन अ मैप. बट इन अ ग्लोब यू कैन सी द एंटायर पार्ट ऑफ द अर्थ एट द सेम टाइम. Whole part of the earth can be represented at the same time. Other difference is that maps, आप maps को कहीं भी carry कर सकते हो. Maps is easy to carry for you anywhere. But the globe, you cannot carry the globe anywhere. Now we will discuss about the components of a map. We already learned in the video, previous video, how many components of map are there. There are total 3 components of map. Which are they? There are total 3 components of map. Okay, first one is direction, second one is scale, and third one is conventional. Direction. First you have to know about the directions. Which are the 4 main directions? The 4 main directions are north, at the top side, at the bottom side it is south, at the left hand side it is west, and at the right hand side it is east. Okay, these are the 4 main directions and they are called as cardinal directions. Okay, north is indicated as N, east as E, south is indicated as, is denoted by S, and west is denoted by W. Other than this, there are 4 other directions and they are called intermediate directions. They are it is called as northeast, it is southeast. This is north west and this is south west. These 4 directions, north west, north east, south west and south east, these directions are called intermediate directions. And the other, these 4 main directions are north, south, west and east. They are termed as a, they are considered as a cardinal directions. And the other 4 directions, that is north west, north east, south east and south west, they are termed as a intermediate directions. We learned about directions. हमने directions के बारे में पढ़ लिया कि वो है क्या, कौन से directions होते हैं, which are the 4 directions and which are the other 4 directions. Now directions हमारे लिए useful कैसे होते हैं? Suppose if you want to go from one place to another, but if you are not knowing the location of that place, अगर आपको कहीं पे जाना हो लेकिन आपको वहाँ पे जाने का रास्ता पता नहीं हो, तो आप किसका यूज करोगे? डायरेक्शन का. मैप के थ्रू आप डायरेक्शन का यूज करोगे. इफ यू आर नोइंग द डायरेक्शन ऑफ दैट प्लेस, देन यू कैन इजीली मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. ओके, डायरेक्शंस के बारे में हमने पढ़ लिया. अदरवाइज यू कैन ऑल्सो ऑन द जीपीएस सिस्टम ऑफ योर मोबाइल, बिकॉज जीपीएस इज ऑल्सो वन टाइप ऑफ डिजिटल मैप.
We learned about direction. Now we will learn about the scale. What is scale? अगर आप मैथ में देखते होंगे तो स्केल का यूज किया होता है, उसमें स्केल कैसे यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको आपके होम से आपके स्कूल तक पहुंचना हो, ओके, एंड द डिस्टेंस बिटवीन बोथ ऑफ देम, बिटवीन योर होम एंड स्कूल इज 5 किलोमीटर. अगर आपके होम और स्कूल के बीच में डिस्टेंस 5 किलोमीटर का है, तो 5 किलोमीटर आप मैथ में ड्रॉ नहीं कर सकते हो. वाई? बिकॉज 5 किलोमीटर इज अ किलोमीटर इज अ लार्जर यूनिट. लार्जर यूनिट वी कैन नॉट ड्रॉ ऑन द मैप. हम किलोमीटर को मैप में ड्रॉ नहीं कर सकते. सो देयरफॉर इन द मैथ वी कंसिडर 1 किलोमीटर इज इक्वल टू 1 सेंटीमीटर. बिकॉज सेंटीमीटर इज अ स्मॉलर यूनिट, वी कैन डिनोट दिस इन अ मैप फॉर अवर प्रॉपर इंफॉर्मेशन. अगर हम 1 किलोमीटर को 1 सेंटीमीटर के इक्वल कंसिडर करते हैं, तो हम लोग 5 किलोमीटर को कितना कंसिडर कर सकेंगे? 5 सेंटीमीटर. सो इन योर मैप बिटवीन योर होम एंड स्कूल द डिस्टेंस विल बी डिनोटेड एज 5 सेंटीमीटर. बिकॉज सेंटीमीटर इज अ स्मॉलर यूनिट एंड किलोमीटर इज अ लार्जर यूनिट, देयरफॉर वी आर डिनोटिंग द स्मॉलर यूनिट एज अ सेंटीमीटर. We learned about the scale. Now we will study about the conventional signs. Conventional signs क्या होते हैं? कुछ sign, symbol, shapes, graphics, colors, ये सब आपको मैप में दिखाई देते होंगे, जो आपको मैप स्टडी करने में यूजफुल रहते हैं. अगर सिंपली आपके आगे मैप ड्रॉ किया होगा तो आप उसको स्टडी प्रॉपरली नहीं कर पाओगे. बट इफ देर आर कलर्स, सिम्बॉल्स आर यूज इन अ मैप, सो इट इज पॉसिबल फॉर यू टू स्टडी द मैप इजीली. ओके, व्हाट आर कन्वेंशनल साइंस? आई एक्सप्लेन यू. फॉर एग्जाम्पल, पोस्ट ऑफिस के लिए जैसे पी को यूज करते हैं एज अ कन्वेंशनल साइन, रेलवे के लिए इस तरीके से हम लोग कन्वेंशनल साइन यूज करते हैं. देन आफ्टर माउंटेन्स, दिस इज द सिंबॉलिक फॉर्म फॉर अ माउंटेन एज अ कन्वेंशनल साइन. फॉर एग्जाम्पल, रिवर्स, द कन्वेंशनल साइन फॉर द रिवर इज लाइक दिस. ओके, देर आर अदर मेनी मोर कन्वेंशनल साइंस दैट आई विल सेंड यू इन द असाइनमेंट एंड यू हैव टू गो थ्रू दैट. अदर देन दिस, देर आर ऑल्सो सम कलर्स विच आर यूज इन द मैप फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ थिंग्स. फॉर एग्जाम्पल, वाटर बॉडीज, वाटर बॉडीज के लिए ब्लू कलर से इंडिकेशन होता है आपके मैप में. प्लेन्स के लिए येलो कलर. माउंटेन्स के लिए विच कलर इज यूज इन द मैप? ब्राउन कलर. Man-made things like buildings, parts, etc. Such kind of things are used as a black color. Forest and vegetation. Green color is denoted for forest and vegetation. Now we will discuss about 5 types of map. We already learned about the 5 types of map. फर्स्ट वन इज फिजिकल मैप, सेकेंड वन इज पॉलिटिकल मैप, थर्ड वन इज क्लाइमेटिक मैप, फोर्थ वन इज रिसोर्स और से इकोनॉमिक मैप, डोर मैप. सो दिस आर द 5 types ऑफ मैप वी स्टडी. ओके, फर्स्ट वन इज फिजिकल मैप. फिजिकल मैप शोज यू द नेचुरल फीचर्स लाइक माउंटेन्स, प्लेट्यूज, रिवर्स, वैलीज एंड वाटर बॉडीज. इट ऑल्सो शोज यू द डिस्ट्रीब्यूशन बिटवीन द लैंड एंड वाटर बॉडीज. सेकेंड वन इज पॉलिटिकल मैप. पॉलिटिकल मैप्स शो यू द बाउंड्रीज बिटवीन द स्टेट्स, बिटवीन द कंट्रीज एंड बिटवीन द टाउन्स. थर्ड वन इज क्लाइमेटिक मैप. क्लाइमेट मैप शोज यू द टेम्परेचर और क्लाइमेट और वेदर ऑफ एनी पर्टिकुलर प्लेस और एन एरिया. फोर्थ वन इज रिसोर्स और इकोनॉमिक मैप. रिसोर्स और इकोनॉमिक मैप का मीनिंग क्या है? इट शोज यू द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द रिसोर्सेज इन एन पर्टिकुलर एरिया.
फिफ्थ नंबर इज रोड मैप. व्हाट इज रोड मैप? रोड मैप नेशनल हाईवेज, रोड्स एंड अदर ट्रांसपोर्ट लिंक्स आर, हाउ इट इज कनेक्टेड, सच काइंड ऑफ मैप्स आर कंसिडर्ड एज अ रोड मैप. आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ द टॉपिक मैप एंड ग्लोब. आई विल सेंड यू द असाइनमेंट इन योर व्हाट्सएप ग्रुप. इन दैट आई विल गिव यू द कन्वेंशनल साइंस एंड द डायरेक्शंस एंड यू हैव टू डू दैट इन योर नोटबुक.